शायद तुम लोग मुझे मारने वाले हो, मगर मैं पहले ही बता दूं, मैं कोई एनिमे को हेट नहीं करता हूँ। मैं बस उसके बारे में आज बात करूंगा जो कि तुम्हें ऑफेंडिंग लग सकती है। अरे यार भाई, तो तू ये बताना, तेरे को मारना है कि नहीं मारना है? अबे हाँ यार, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। तो अभी कुछ दिन पहले मैंने मेरा पहला एनिमे देख के कंप्लीट करा है। यस, डेथ नोट। आई ईट द पोटैटो चिप। मुझे मुझे बड़ा सही लगता है ये डायलॉग, बट सच बताऊं तो डेथ नोट मेरा पहला एनिमे नहीं था। मेरा पहला एनिमे था टोक्यो गूल। टोक्यो घोल, इसमें घोल्स होते हैं और इंसान होते हैं। घोल्स में कुछ कूल शक्तियां होती है और उन्हें इंसान खाना पसंद है। और दूसरी तरफ हमारे इंसान जो कि ये कुछ नहीं करते। अगर घोल्स को इंसानों की भूख लगती है तो उनकी आंखें लाल हो जाती है और वो पागल हो जाते हैं। ओए सुन, ये ले स्नीकर्स खा। क्यों? क्योंकि जब भी तुझे अंदर से भूख लगती है तू चल कोई बात नहीं, तो मैं बता रहा था ये जो स्नीकर। टोक्यो गूल के बाद भी मुझे ऐसा कोई एनिमे से एडिक्शन नहीं हुआ कि मैं ऐसा मांगा वांगा भी पढ़ना स्टार्ट कर दूं। पापा मुझे मांगा दिला दो। मैं ना फिर जैपनीज बोलूंगा, जैपनीज। चले गवार, हिंदी में तो नंबर आते नहीं, जैपनीज बोलूंगा। अरे साकुराजा नंदताई। और सुन जरा, वो अंदर से ठंडा पानी लाके दे तो। जी पापा जी। पता है जब से मैंने अपना डिस्कॉर्ड सर्वर बनाया है, वहाँ पे सब लोग मुझसे ऐसे पूछते रहते हैं, नॉट योर टाइप तेरा फेवरेट एनिमे कौन सा है? नोटू टाइप चल बता, हटा के या ककाशी। मुझे लगता है मुझे यहाँ से निकलना चाहिए। हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर। कितना बेकार आदमी है ये, तो उड़ गया हाँ, और बता के भी नहीं गया हटा के ककाशी। सुनो मेरी प्यारी ऑडियंस, मुझे नहीं पता मैं किस मुंह से तुम्हें ये बताऊं कि मैं एनिमे नहीं देखता हूँ, क्योंकि तुम लोग को पता है मुझे कार्टून्स देखना थोड़े ज्यादा पसंद है। और नहीं, मैं डोरा द एक्सप्लोरर जैसे कार्टून्स की बात नहीं कर रहा हूँ। क्या तुम्हें वो पत्थर दिख रहा है? किधर है? मुझे तो दिख ही नहीं रहा। डोरा पत्थर किधर है? किधर है पत्थर डोरा? अरे अंधे हो क्या? तुम्हारे लेफ्ट साइड देखो, शायद तुम्हें पत्थर दिखेगा। लेफ्ट साइड किधर होता है? ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ। ये रहा, डोरा पत्थर मिल गया। हाँ ठीक है, गुड जॉब। मैं एनिमे इसलिए भी नहीं देखता हूँ क्योंकि इनकी स्टोरीज बहुत ज्यादा बड़ी होती है। नारुतो जो कि एक बहुत ही पॉपुलर एनिमे है, उसके लिटरली 700 प्लस एपिसोड्स है। 700 प्लस। जिंदगी बीत जाएगी लेकिन एनिमे खत्म नहीं होंगे बेटा। ए पुट्टे भाग यहाँ से, वापिस जा अपनी गुफा में। पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं। अगर कोई बंदा एनिमे देखने की हिम्मत भी कर रहा है ना, तो उसके सामने पहले इतना बड़ा सिलेबस रखा रहता है, बंदे की देखने से पहले ही फट जाती है। और मैं पता है कैसा बंदा हूँ, मैं एक एक सेकंड को रोक रोक के एंजॉय करता हूँ। तो अब जरा सोचो, अगर मेरे जैसा बंदा नारुतो देखने बैठ गया तो अब मैं नारुतो पूरा खत्म करके ही उठूंगा। और इसी तरह वो नारुतो देखता ही गया, देखता ही गया, अभी भी देख ही रहा है। मैं सूसू करके आया। मेरा नारुतो खत्म हो गया फाइनली। बाहर जाके देखता हूँ जरा। ये कौन सा साल है? मेरे चैनल पे मिलियन हुए क्या? चलो मान लेते हैं, अगर कोई बंदा ठान ले मैं अपने लाइफ के 10 साल नारुतो को दूंगा और सिर्फ नारुतो ही देखूंगा। और तुम फिर नारुतो देखते हो, लेकिन जैसे ही तुम नारुतो को लास्ट एपिसोड देखने जाते हो। अरे भाई, तेरे को पता है नारुतो के लास्ट एपिसोड में क्या होता है? पता है, देख, हितेश और विक्की नारुतो को मारते हैं और उसकी बंदी भगा ले जाते हैं। स्पॉयलर्स, इतना टाइम तुम एक एनिमे को देखने में लगाते हो एंड देन फिर तुम्हें कोई स्पॉइलर दे देता है। ये लोग होते हैं टॉक्सिक एनिमे फैंस। देखो, इंडिया में एनिमे के फैंस बहुत अच्छे हैं, मतलब इतने ज्यादा प्यारे हैं कि अगर तुमने व्हाट्सएप पे एनिमे कैरेक्टर की प्रोफाइल पिक्चर लगा रखी होगी ना, तो ये लोग तुम्हें अपना दोस्त बना लेंगे, ये लोग तुम्हें अपना समझेंगे। फिर भले तुमने गूगल पे कूल स्वैगी एटीट्यूड कार्टून सर्च करके वो प्रोफाइल पिक्चर लगाई हो, और कभी गलती से तुम्हारा कैरेक्टर किसी लड़की के कैरेक्टर का कपल निकल जाए, फिर तो समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो। बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो, आप लोग को सबको बधाई हो, बधाई हो। सॉरी थोड़ा ज्यादा हो गया। मुझे ऐसा लगता है एनिमे थोड़े ज्यादा एग्रेसिव और सीरियस होते हैं कार्टून के कंपैरिजन में। एक रीजन से एनिमे काफी ज्यादा लोगों को पसंद आते हैं। देखो, मैं यहाँ पे कार्टून या एनिमे को कंपेयर करने नहीं बैठा हूँ, दोनों ही अपनी जगह अच्छा कर रहे हैं अपनी ऑडियंस के हिसाब से। एंड कार्टून से मेरा मतलब है ये वाले कार्टून्स, ये वाले नहीं, गलत मत समझ लेना, ठीक है? खैर ये सारी चीजें मेरा अभी तक का ओपिनियन थी, लेकिन अब आ जाते हैं वीडियो के मेन पोर्शन पे, कैसे मैं बना एक अल्टीमेट एनिमे लवर। मेरा
ऐसा। तो ये जब की बात है जब मुझे अपने सेकंड चैनल पर एनिमे शॉर्ट्स बनाना था, बट सैडली मैंने कोई एनिमे देख नहीं रखा था। एंड अगर मैं उस टाइम एनिमे देखने बैठता तो शायद अभी तक मैं एनिमे ही देख रहा होता। तो मैंने सोचा कोई से छोटे एनिमे से स्टार्ट करना चाहिए। सो डिस्कॉर्ड पर मुझे मेरे दोस्तों ने सजेस्ट किया कि मुझे डेथ नोट देखनी चाहिए। मैंने कहा ठीक है, तो मैं गया www.choranime.com पे। वहाँ पे कुछ अश्लील एड्स हटाए और पूरा सीजन डाउनलोड कर लिया। एंड ओ भाई, डेथ नोट देखने के बाद मुझे पता चला तुम एनिमे में कैरेक्टर से अटैच हो जाते हो, और मैं शिनिगामी से अटैच हो चुका हूँ। रोज रात में दिखता है मुझे वो, पर मैं तो दिन में भी यहाँ पे रहता हूँ। खैर, इसके साथ साथ एक और चीज मेरे दिमाग में आई थी। क्या होता अगर डेथ नोट एक कार्टून होता? आज भी हमें नानी का गंदा गेम खेलना पड़ेगा। क्यों, तुम्हें कोई दिक्कत है क्या मसाओ? शिनचैन, बचाओ मुझे। ओह, तो मैं इस किताब में किसी का भी नाम लिखूंगा वो मर जाएगा। ज्यादा मत उछलो शिनचैन, क्योंकि मैं हूँ एल डेथ नोट से। ओह, तो ठीक है, फिर वो बनेगा दादी माँ और मसाओ बनेगा चोर, और नैनी तुम शिनिगामी। ठीक है, फिर गेम शुरू करो। मैं एक बुरा आदमी हूँ दादी माँ, मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा। उधर बुरा काम हो रहा है, मुझे उसका नाम लिख देना चाहिए। मैंने देख लिया, तुम ही हो ना कीड़ा। उसने मुझे देख लिया। तुम एल हो क्या? हाँ। कोई मुझे भी तो बताओ, मुझे क्या करना है? अरे मुझे नहीं पता ये क्या लिखा है। यो एनिमे फैंस ऑफेंड वगैरह मत हो जाना, ठीक है? मैं तो मजाक मस्ती में वीडियो बना रहा था। एंड इफ तुम वीडियो यहाँ तक देख रहे हो, मेरी आवाज सुन पा रहे हो, तो आई लव यू गाइस, क्योंकि तुम ही तो हो यार जो आखिरी तक मेरी वीडियोस देखते हैं। एक काम करो, मुझे तुम लोग से बात करने का है तो डिस्क्रिप्शन में जाके डिस्कॉर्ड या इंस्टाग्राम आ जाओ, वहां पर बात करते हैं। एंड इफ तुम चैनल पे नए हो और तुम्हें मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो यार सब्सक्राइब करो। वो लाल बटन दबाने से पैसे नहीं कटते हैं। हेलो, उसको दबा दो, फ्री है वो, ठीक है? मेरा भला होता है। बाकी वीडियो लाइक कर देना, इंस्टाग्राम स्टोरीज पर शेयर कर